हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मेरे पास ग्लूगन है लेकिन इसका स्विच भी काम नहीं कर रहा है। इसका लाइन ही नहीं आ रहा है, ये लाइट भी नहीं जल रहा है। तो देखते हैं इसको ये चारों ये सब इसको खोल के देखते हैं इसका क्या दिक्कत है। इसका एलिमेंट ख़राब है या कुछ और। चलो देखते हैं, खोलते हैं फिर उसके बाद देखते हैं इसका क्या दिक्कत क्या है। इसका खोलने के बाद पूरा लाइन चेक करेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे इसका क्या दिक्कत। एलिमेंट तो सही है फिलहाल। देखिए इसका शायद सब कुछ ठीक है फिलहाल। इसका शायद वायर ही कटा हुआ है, वायर जल गया है वो हीट की वजह से शायद। चलो इसका देखते हैं, फिर इसका कनेक्शन करके देखते हैं इसका सिर्फ वायर खराब है या कुछ और, क्योंकि ज़्यादातर समय एलिमेंट के ख़राब होने से वायर जल जाता है। एलिमेंट शॉर्ट होने के बाद शॉर्ट होने के वजह से वायर भी जल जाता है। इसका वायर के जोड़ देंगे, फिर उसके बाद देखेंगे कि चलता है कि नहीं। अगर नहीं चलता है तो इसको एलिमेंट ही चेंज करना पड़ेगा। देखिए फिलहाल इसमें लाइन भी आ गया है और लाइट भी जाने लगी है और एलिमेंट भी हीट हो रहा है। तो इसको फिलहाल सब कुछ नट वगैरह सब कुछ लगा के फिर उसके बाद देखेंगे कि सही से काम कर रहा है कि नहीं। अभी तक फिलहाल ग्लू स्टिक भी काम कर रहा है और निकल भी रहा है। ठीक है, देखिए पूरी तरह से काम भी कर रहा है।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना न्यू वीडियोस के लिए। थैंक यू गाइस।